दोस्तों, रामू हॉस्पिटल में अकेले बोलते बोलते आता है। तब भी दो नर्स रामू के सामने आ जाती हैं। एक नर्स दूसरी नर्स को रामू दिखाती है। नर्स रामू को देखकर खुश होने लगती है। तब ही रामू दोनों नर्सों के पास आ जाता है और मुस्कान के बारे में पूछता है। नर्स हाथ से इशारा करती है कि वह उधर है। रामू वहाँ जाने लगता है तो दोनों नर्सें खुश हो जाती हैं। मुस्कान वहाँ सोई रहती है। रामू उसके पास जाकर मुस्कान के गाल से बाल हटाता है। तब दोनों नर्स आपस में बात करने लगती है। रामू दोनों नर्सों को चुप रहने के लिए कह देता है। तभी बैठी हुई एक नर्स खड़ी हो जाती है और रामू से पूछती है कि तुम कौन हो। यह सुनकर दोनों नर्स हंसने लगती हैं। रामू कुछ कहता है और दोनों नर्स चली जाती हैं। मुस्कान के पास खड़ी हुई नर्स रामू से चुप रहने के लिए कहती है। रामू सिर हिला देता है। नर्स और रामू बगल में खड़े हो जाते हैं। रामू नर्स से पूछता है कि मुस्कान को क्या हुआ है। नर्स रामू से कहती है कि मुस्कान की तबीयत खराब है। रामू मुस्कान की तरफ देखने लगता है और सोचता है कि मुझे क्यों नहीं बताया। फिर रामू सोचता है कि शायद उस दिन मैंने कुछ कहा था, इसलिए वह मुझसे गुस्सा है। रामू मुस्कान की तरफ जाने लगता है। तभी फोन बजने लगता है। मुस्कान जाग जाती है और अपना चश्मा पहनकर फोन उठाती है। डॉक्टर मुस्कान को बुलाता है। मुस्कान बोलती है ठीक है और खड़ी हो जाती है। तभी मुस्कान को चक्कर आ जाता है और वह गिरने लगती है। रामू उसे पकड़ लेता है। मुस्कान रामू से कहती है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो। यह बोलकर वह चली जाती है। तभी रामू मोबाइल निकालकर गुस्से में उससे बात करने लगता है। लड़का सोया हुआ था। तब भी मुस्कान आकर देखती है कि रामू यहाँ क्यों सोया है। मुस्कान रामू के पास जाती है और कोट को रामू की ऊपर रखने वाली थी। तभी रामू मुस्कान को पकड़ लेता है।